A very good morning to all students. Once again we are coming to introduce a new topic of this chapter. The chapter is financial statement of not for profit organization. You know very well such organization are formed for providing service to a specific group or a public at large, such as education, healthcare, sports, entertainment, etc. The main objective of these organization is to provide service either free of cost or at a concessional rate and not to earn profit. Such kind of organization prepare three important statements such as receipts and payment account, income and expenditure account, and the balance sheet. So related to this chapter, there are various kind of items related to this kind of organization, like a not-for-profit organization, and the few of the important topics today we will discuss. The first topic of this chapter, that is a subscription. You know very well, especially for the non-trading concern, not for profit organization ke liye sabse main jo income hoti hai wo thi subscription. Subscription generally jo hote hain NPOs jo hote hain wo apne members se receive karte hain annual fees ke roop mein, या उनको जो भी सर्विस प्रोवाइड करते हैं उसके कॉस्ट के रूप में वो प्रोवाइड रिसीव करते हैं. सो इन केस ऑफ नॉन ट्रेडिंग कंसर्न सब्सक्रिप्शन आर यूजली रिसीव्ड. फॉर एग्जांपल अ क्लब रिसीव सब्सक्रिप्शन फ्रॉम इट्स मेंबर एंड दिस मे बी अ द मेजर सोर्स ऑफ द इनकम ऑफ द क्लब. यानी क्लब की जो मेजर इनकम है अपने मेंबर से सब्सक्रिप्शन रिसीव करता है. सो ये जो सब्सक्रिप्शन है ये इस क्लब की मेजर सोर्स ऑफ इनकम में काउंट किया जाता है. The receipts and payment account record the amount of actual subscription received, while the income and expenditure account record only the subscription which relate to the accounting period, whether received or not. ये चीज़ें यहाँ पर important आपके लिए बनती है. देखिए पहली बात, you know very well कि NPO prepared three important statement include into the financial statement. The first one is receipts and payment account. Receipts and payment account is just like a cash account. कितना पैसा आया और कितना पैसा गया इस पे बिलीव करता है. सो जो पहली चीज़ है वो ये है कि विद द हेल्प ऑफ रिसीव्स एंड पेमेंट अकाउंट हमें ये पता चलता है कि एट अ पर्टिकुलर पीरियड हाउ मेनी कैश रिसीव्स एंड हाउ मच कैश पेमेंट, वेदर दे आर अ कैपिटल और रेवेन्यू आइटम्स. यानी वो चाहे वो कैपिटल आइटम्स हों चाहे रेवेन्यू आइटम्स हों उस पर हम लोग फैक्ट नहीं करते. बस ये हमें ये डिसाइड करना होता है कि we record all the cash receipts and encore payments, whether it is a capital or revenue items. इस चीज़ों पर हमारा ध्यान होता है. First point, it is very clear. So subscription जो होता है जब हम receipts and payment account में record करते हैं subscription को, तो during the year, यानी एक साल में यानी current year में हमें जितना भी subscription received हो जाता है we record in the debit side of the receipts and payment account. यानी जितना पैसा हमें मिला it will be recorded in the debit side of the रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट. बट वैन वी प्रिपेयर्ड वैन वी आर टॉकिंग अबाउट द इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट, तो हम सब्सक्रिप्शन की केवल वही अमाउंट बिजनेस में रिकॉर्ड करेंगे, इनकम एंड एक्सपेंडिचर में रिकॉर्ड करेंगे विच रिलेट टू द करेंट अकाउंटिंग पीरियड, वेदर रिसीव्ड और नॉट. यानी सब्सक्रिप्शन एक्चुअली में कितना मिला वो हम रिकॉर्ड करेंगे इन द रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट डेबिट साइड, और कितना मिलना चाहिए था इट मीन्स how much amount received for the during for the current year, it will be recorded in the income and expenditure account. यानी उसको हम लोग करेंट ईयर में रिकॉर्ड करेंगे. सो ये थोड़ा सा इम्पॉर्टेंट वो बन जाता है, क्वेश्चन बन जाता है कि how we will calculate this subscription amount of subscription to be shown in the income and expenditure account. यानी income and expenditure account में कितनी amount हम लोग record करेंगे as a income, because फैक्ट समझिएगा व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट दी रिसीप्स एंड पेमेंट अकाउंट, तो जितना पैसा हमें सब्सक्रिप्शन का मिला ड्यूरिंग द ईयर, वेदर इट इज़ रिसीव फॉर द पास्ट ईयर वेदर इट इज़ रिसीव फॉर द फ्यूचर ईयर. सपोज हम 2020 की बात करें, तो 2020 में हमें टोटल सब्सक्रिप्शन मिला 1 लाख रुपीज़. सपोज उसमें से कुछ सब्सक्रिप्शन ऐसा है जो कि प्रीवियस ईयर से रिलेटेड है, कुछ पैसा क्या है एडवांस के, यानी 2019 का कुछ पैसा है कुछ पैसा 2021 का. सो सब्सक्रिप्शन को रिकॉर्ड करते समय इन द रिसीप्स एंड पेमेंट अकाउंट हमें इन चीज़ों पे फैक्ट पे डिपेंड नहीं करना पड़ता है
कि वो पैसा किस ईयर से रिलेटेड है. वी रिकॉर्ड ऑल द मनी, ऑल द रिसिप्ट ऑफ द मनी ऑफ द कैश विल बी रिकॉर्डेड इन द रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट, वेदर इट इज़ रिसीव फ्रॉम द पास्ट ईयर और द करेंट ईयर और द फॉर द अपकमिंग ईयर. बट वेन यू आर टॉकिंग अबाउट द इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट, तो हम सिर्फ सब्सक्रिप्शन की वही अमाउंट रिकॉर्ड करते हैं जो करेंट ईयर से रिलेटेड है. ये चीज़ याद रखिए, बिकॉज यू नो वेरी वेल इन क्लास 11th वी ऑलरेडी डिस्कस अबाउट दी मैचिंग कॉन्सेप्ट. मैचिंग कॉन्सेप्ट यू नो कि वेन वी आर कैलकुलेट द प्रॉफिट ऑफ द एनी ईयर ऑफ द बिजनेस, सो जो इनकम होनी चाहिए वो भी करेंट ईयर की होनी चाहिए और एक्सपेंस भी होना चाहिए वो भी करेंट ईयर का होना चाहिए. सो जो रिसीप्ट एंड पेमेंट अकाउंट है वो तो एक इन्फॉर्मेशन हमें प्रोवाइड करता है द कैश रिसीप्ट एंड कैश पेमेंट्स की. वेयर एज वेन वी आर टॉकिंग अबाउट द रिसीप्ट इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट, तो यू नो वेल इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट जस्ट लाइक अ प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट. प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट की तरह होता है. तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में हम पूरे बिजनेस की प्रॉफिट एंड लॉस को रिकॉर्ड करते हैं. तो प्रॉफिट एंड लॉस निकालने के लिए मैचिंग कॉन्सेप्ट क्या कहता है कि हमें करंट ईयर का इनकम लेना है, करंट ईयर का एक्सपेंस लेना है, यानी सब्सक्रिप्शन का जितना पैसा हमको मिला है, कितना मिला इट डजंट मैटर, कितना करंट ईयर से रिलेटेड है हमें उस पर डिपेंड करना पड़ता है. तो उसके लिए हमें एक एडजस्टमेंट टेबल बनाना पड़ता है, आपके स्क्रीन पे दिख रहा हो, विच कैन बी ईजिली शोन ऑन योर स्क्रीन. द फॉलोइंग एडजस्टमेंट डिटेल विल मेक दिस प्रॉफिट पॉइंट क्लियर, यानी हाउ वी विल कैलकुलेट द सब्सक्रिप्शन टू बी शोन इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट, यानी कितना पैसा हम इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में शो करेंगे, ये ऐसे आप कैलकुलेट करो. उसके लिए आप यू नो वेरी वेल आप अपने स्क्रीन पे देख रहे होंगे एक दिस अ बॉक्स. ओके, सो द फॉलोइंग एडजस्टमेंट डिटेल विल मेक दिस पॉइंट क्लियर. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी टेक द फर्स्ट अमाउंट, टोटल सब्सक्रिप्शन रिसीव ड्यूरिंग द ईयर, यानी टोटल सब्सक्रिप्शन हमें कितना मिला एक साल में, उसे हम लोग रिकॉर्ड करेंगे. फिर ऐड करेंगे सब्सक्रिप्शन आउटस्टैंडिंग एट द एंड ऑफ द ईयर, यानी करेंट ईयर का कितना पैसा सब्सक्रिप्शन का अभी भी हमें मिला नहीं है. ओके, तो उसको ऐड करेंगे. सब्सक्रिप्शन आउटस्टैंडिंग एट द बिगनिंग ऑफ द ईयर, इसको लेस करेंगे. इट मीन्स जो सब्सक्रिप्शन का आउटस्टैंडिंग का पैसा एट द एंड है उसे ऐड करेंगे, यानी इस साल का कितना सब्सक्रिप्शन का पैसा हमको नहीं मिला है. अब पिछले साल यानी एट द बिगनिंग ऑफ द ईयर, यानी एट द बिगनिंग ऑफ द ईयर कितना पैसा सब्सक्रिप्शन का आउटस्टैंडिंग था. बिगनिंग का आउटस्टैंडिंग मतलब प्रीवियस ईयर का कितना सब्सक्रिप्शन का पैसा अभी तक नहीं मिला था, उसे लेस करेंगे. सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड इन एडवांस एट द बिगनिंग ऑफ द ईयर, कितना पैसा सब्सक्रिप्शन का मुझे बिगनिंग में ही एडवांस मिल गया था एज अ एडवांस फॉर द नेक्स्ट ईयर, एंड लेस करेंगे सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड इन एडवांस एट द एंड ऑफ द ईयर, यानी जो एट द एंड ऑफ द सब्सक्रिप्शन का पैसा होगा एडवांस जो नेक्स्ट ईयर के रिलेटेड होगा उसे हम लोग लेस करेंगे. एंड बेसिकली आपको ये समझना है कि फर्स्ट ऑफ ऑल वी टेक द टोटल अमाउंट रिसीव फॉर द सब्सक्रिप्शन, देयर आफ्टर वी ऐड द आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन एट द एंड ऑफ द ईयर, यानी साल के अंत में हमें कितना पैसा अभी भी आउटस्टैंडिंग है, साल के बिगनिंग में यानी एट द बिगनिंग ऑफ द ईयर कितना आउटस्टैंडिंग था उसे लेस करेंगे. देयर आफ्टर सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड इन एडवांस, यानी बिगनिंग ऑफ द ईयर यानी साल के स्टार्ट में मेरे पास कितना एडवांस सब्सक्रिप्शन था फॉर द नेक्स्ट ईयर के लिए, और एट द एंड ऑफ द ईयर यानी साल के अंत में कितना पैसा मेरे लिए एडवांस है. अभी आपके मन में आ रहा होगा सर ये क्या है. देखिए जो फर्स्ट पॉइंट है, द फर्स्ट पॉइंट विल बी सब्सक्रिप्शन आउटस्टैंडिंग एट द एंड ऑफ द ईयर. इट मीन्स हाउ मच अमाउंट डज नॉट रिसीव बाय अ सब्सक्रिप्शन फॉर द करेंट ईयर, यानी इस साल सपोज आपको 100,000 रुपये सब्सक्रिप्शन मिलना था बट 90,000 मिला, तो एट द एंड ऑफ द ईयर आपके पास 10,000 का भी आउटस्टैंडिंग है जो आपको सब्सक्रिप्शन का इस साल मिलना चाहिए था. दूसरी बात, सब्सक्रिप्शन आउटस्टैंडिंग एट द बिगनिंग ऑफ द ईयर, यानी प्रीवियस ईयर में भी तो ऐसा हुआ होगा. प्रीवियस ईयर हो सकता है आपको 100,000 मिलना चाहिए था, 80,000 मिला होगा, 20,000 अभी रिमेनिंग होगा, तो वो होगा सब्सक्रिप्शन आउटस्टैंडिंग एट द बिगनिंग. बिगनिंग ऑफ द ईयर मतलब फॉर द लास्ट ईयर, एंड एंड ऑफ द ईयर मीन्स करंट ईयर. ऐसे ही आप सब्सक्रिप्शन एडवांस की बात भी कर सकते हैं. मैंने कहा ना एडवांस में भी सब्सक्रिप्शन हमको मिलता है, 2020 में आपको 2021 का भी सब्सक्रिप्शन एडवांस में मिल सकता है. तो इस तरह के सब्सक्रिप्शन की अगर हम बात करें तो इस तरह के सब्सक्रिप्शन को हम लोग एडवांस सब्सक्रिप्शन कहते हैं, जो करंट ईयर का ना मिलके नेक्स्ट ईयर मिल जाए. तो जो बिगनिंग का एडवांस होता है बेसिकली
एनी एडवांस रिसीव्ड एट द बिगनिंग ऑफ द ईयर इट विल बी ट्रीटेड एज अ करेंट ईयर इनकम. क्योंकि सपोज 2019 में अगर आपको कोई एडवांस दिया होगा, 2020 के लिए दिया होगा, यानी प्रीवियस ईयर में कोई भी एडवांस मिला होगा तो वो करेंट ईयर का होगा, और जो करेंट ईयर में कोई एडवांस मिला होगा वो नेक्स्ट ईयर का होगा. दैट्स वाई जो करेंट ईयर का एडवांस है उसे हम लोग लेस करते हैं, और जो प्रीवियस ईयर का एडवांस होता है उसे हम लोग ऐड करते हैं. ओके, सो दिस अ बेसिक टेबल फॉर द कैलकुलेशन ऑफ द सब्सक्रिप्शन टू बी शोन इन द इनकम डिस्पेंसमेंट अकाउंट. ये एड लेस करने के बाद जो भी वैल्यू आती है उसे हम लोग इनकम डिस्पेंसमेंट अकाउंट में क्रेडिट साइड में शो कराते हैं. सो नाउ वी विल मूव टू द वन मोर इलस्ट्रेशन टू क्लियरली अंडरस्टैंड दिस कॉन्सेप्ट. द इलस्ट्रेशन नंबर 4 विच कैन ईजली शोन योर स्क्रीन. So first of all, the question is, from the following information find out the actual amount of income from subscription. यानी आपको subscription से कितना पैसा income हो रही है उसको आपको determine करना है. The first one is total subscription received during the year. Total subscription कितना मिला? 80,000. Total subscription outstanding at the end of the year. साल के end में आपको कितना outstanding था? तो you know very well कि जो end का subscription होता है उसे हम लोग क्या करते हैं? Add करते हैं. Subscription outstanding at the beginning of the year 7,000, it will be deducted. Subscription received in advance at the beginning of the year, तो beginning का जो advance होता है वो current year की income होती है, so it will be added. And subscription received in advance at the end of the year, ये क्या होती है? Future year की income होती है, upcoming year, that is 5,000. So हम लोग को पता है कि हम लोग को क्या करना है, हम लोग को add less करना है. So मैंने basically आपको समझाया भी हुआ है कि जो current year का outstanding होगा उसे हम लोग क्या करेंगे, add करेंगे. सो इसको हम लोग ऐड कर देंगे. 7,000 रुपीज़ बिगनिंग का है, इसे माइनस कर देंगे. 6 एडवांस बिगनिंग का मिला है, इसे हम लोग क्या करेंगे? प्लस करेंगे और इसे माइनस करेंगे. ओके, सो सॉल्यूशन पे हम लोग मूव करते हैं. सॉल्यूशन देखिए, यू कैन सी द सॉल्यूशन. सब फर्स्ट ऑफ ऑल वी राइट डाउन दी सब्सक्रिप्शन रिसीव ड्यूरिंग द ईयर, यानी करंट ईयर में हमें कितना सब्सक्रिप्शन मिला. करंट ईयर में हमें सब्सक्रिप्शन मिला टोटल 80,000. एड आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन एट द एंड ऑफ द ईयर 10,000 रुपये जो हमें सब्सक्रिप्शन मिला उसे हमें ऐड किया. सब्सक्रिप्शन रिसीव इन एडवांस एट द बिगनिंग ऑफ द ईयर उसे भी हम लोगों ने ऐड किया. दो चीज़ें ऐड की, एक एट द एंड ऑफ द ईयर का आउटस्टैंडिंग एंड बिगनिंग का एडवांस. उसके बाद बिगनिंग का आउटस्टैंडिंग और एंड का एडवांस उसे हम लोगों ने लेस किया, यानी कि 10,000 एंड 6,000 हम लोगों ने ऐड किया, एंड 7,000 एंड 5,000 हम लोगों ने लेस किया. The value will be comes from the 84,000. Okay, so it is very easy question for the calculation of the subscription amount, or this amount will be credited to income and expenditure account. इसे हम लोग income and expenditure account के credit side में show करेंगे. Okay, basically हमें ये समझना ज़रूरी है कि जो 80,000 की value वो total subscription हमें receive हुआ है, which are shown in the डेबिट साइड ऑफ द रिसीप्ट एंड पेमेंट अकाउंट, एंड वेर इज अ 84,000 विल बी शोन इन द क्रेडिट साइड ऑफ द इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट. नाउ वी विल मूव टू द नेक्स्ट टॉपिक ऑफ दिस चैप्टर, दैट इज अ फंड बेस्ड अकाउंटिंग. बिफोर द स्टार्टिंग ऑफ दिस टॉपिक दैट इज अ फंड बेस्ड अकाउंटिंग, फर्स्ट ऑफ ऑल वी इंट्रोड्यूस द डिफरेंस बिटवीन द जनरल फंड एंड स्पेसिफिक फंड. यू नो वेरी वेल, in case of non-profit organization there is a no capital account. The difference between the assets and the outside liability is known as the capital fund. The difference of income and expense account is transferred to this fund every year, and this capital fund is also known as the general fund. You know very well ki jo NPOs hote hain wo general fund bhi provide karte hain, specific fund bhi karte hain. General fund kya hote hain ki जो NPOs की एसेट्स होती हैं और जो लाइबिलिटीज़ होती हैं उनके जो बीच का डिफरेंस होता है, अगर एसेट्स ज़्यादा है लाइबिलिटीज़ कम है तो जो डिफरेंस होता है उसे हम लोग बोलते हैं जनरल फंड, डेट इज़ अ कैपिटल फंड. एंड इस कैपिटल फंड में हर साल जो भी हमें सरप्लस होता है, जो भी प्रॉफिट होती है, इट विल बी ट्रांसफर टू द कैपिटल फंड. तो कैपिटल फंड इज़ जस्ट लाइक अ जनरल फंड. यानी जनरल फंड में क्या होता है, जो जनरली हम लोगों ने इनकम जनरेट करते हैं, यानी मीन सरप्लस arises from the income expenditure account, it will be added to the general fund. But when we are talking about the specific fund, तो इस capital fund के अलावा जितने भी fund हम लोग create करते हैं which is known as the specific fund. So fund based accounting में पहली चीज़ clear हो गई, what is general fund and specific fund. General fund means which is known as the capital fund. Capital fund means the
assets minus liabilities of the NPOs, yani when assets is higher than the liabilities of the NPOs. So many specific fund such as sports fund, charity fund, building fund, prize fund, etc. are created to meet the specific requirement of the contributors. Funds-based accounting is a technique of bookkeeping where is a self-balancing set of assets, liabilities, income, expenses, and fund-based accounting is a technique of a bookkeeping where is a self-balancing set of assets, liabilities, income, and expenses, and fund balance accounts are maintained for each and every contribution for a specific purpose. You know very well, agar hame kisi assets ko create karna hai, किसी लाइबिलिटी को पे ऑफ करना है, कोई स्पेसिफिक इनकम है या कोई स्पेसिफिक एक्सपेंसेस है, तो उसके लिए मैं स्पेसिफिक फंड क्रिएट करते हैं. एंड दीज फंड मे बी क्लासिफाइड टू द फॉलोइंग हेड्स. ये सारे फंड्स इन सारे हेड्स में क्रिएट होते हैं. इसको पूरी डिटेल इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मिली है आपको. जैसे फर्स्ट वन इज रिस्ट्रिक्टेड फंड. द यूज ऑफ सच फंड इज रिस्ट्रिक्टेड टू द एक्टिविटी फॉर विच दीज फंड आर क्रिएटेड. यानी कुछ फंड ऐसे होते हैं जिनका जिन पैसों का यूज़ हम उसी काम के लिए कर सकते हैं. जैसे use of building fund will be restricted to the use of construction of building. यानी उस पैसे का use हम कब तक कर सकते हैं, building को construct कराने के लिए ही कर सकते हैं, उसके अलावा उस पैसे को कहीं use नहीं किया जा सकता. Second is unrestricted fund. These fund are also known as the general or capital fund. The organization is free to use such fund. जैसे मैंने आपको बताया capital fund is also known as general fund. जो भी surplus होता है हम उसको जाके capital fund में add कर देते हैं, because surplus जो है revenue income है, और जो जनरल फंड है वो कैपिटल फंड है, उसको हम कहीं भी यूज़ कर सकते हैं. रिस्ट्रिक्टेड फंड क्या है, वो फंड जिसका पैसा हम सिर्फ उसी काम के लिए यूज़ कर सकते हैं जिस काम के लिए उस फंड को बनाया गया है. अनरिस्ट्रिक्टेड फंड क्या है, उस फंड का पैसा हम जनरली किसी काम के लिए भी कर सकते हैं. वी आर फ्री ऑफ कॉस्ट, वी आर फ्री फॉर यूजिंग ऑफ सच काइंड ऑफ फंड्स. एंडोमेंट फंड, दीज फंड अराइजेस फ्रॉम द बिक्वेस्ट और गिफ्ट. द इनकम ऑफ सच फंड इज यूटिलाइज फॉर अ स्पेसिफिक पर्पस. एंडोमेंट फंड क्या होता है, जैसे कि यू नो वेरी वेल कि अभी मैंने लास्ट क्लास में भी आपको बताया था कि सपोज़ अगर मैं गिफ्ट के फॉर्म में किसी भी पर्सन से कोई भी इनकम होती है, कोई भी प्रॉपर्टीज़ हमें रिसीव होती है, विच इज़ नोन एज इंडोमेंट. और उस तरह की प्रॉपर्टी में अगर कोई इनकम होता है तो इनकम ऑन द इंडोमेंट फंड मस्ट बी यूटिलाइज फॉर द स्पेसिफिक पर्पस, किसी स्पेसिफिक पर्पस के यूज़ करते हैं. फिक्स एसेट्स फंड, दीज फंड आर क्रिएटेड फॉर द इन्वेस्टमेंट इन फिक्स एसेट्स. लोन फंड, दीज फंड आर क्रिएटेड टू ग्रांट लोन टू डेजिग्नेटेड पर्सन. An annuity fund, these funds are established for contributors receive for this purpose. The fund is used to give annuities to the beneficiary. Annuities, you know very well कि इस fund में contributors के help से इसे बनाया जाता है, यानी चाहे वो employees हों, चाहे वो हमारे के owners हों, वो कुछ कुछ पैसे इसमें contribute करते हैं, उस पैसे को invest करते हैं और इस investment पे हमें कोई ना कोई return मिलता है. So basically they are basically six type of fund. तो आपको यहाँ पे ये जानना है कि बेसिकली दो तरह के फंड होते हैं, जनरल और स्पेसिफिक फंड. जनरल फंड वो फंड होते हैं लाइक जब किसी एनपीओस की एसेट्स और उसकी लाइबिलिटीज से ज़्यादा होती है तो जो डिफरेंस आता है उसे हम लोग कैपिटल फंड बोलते हैं. और कैपिटल फंड में एनुअली हम लोग कैपिटल सरप्लस को जाके ऐड करते हैं और ये फंड फ्री होते हैं, बिजनेस जो है उस पैसे को कहीं भी यूज़ कर सकता है. एंड व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट दी स्पेसिफिक फंड, तो स्पेसिफिक फंड आर दोज फंड विच आर क्रिएटेड फॉर द स्पेसिफिक पर्पस, लाइक अ स्पोर्ट्स फंड क्रिएटेड फॉर द स्पोर्ट्स एक्टिविटी, चैरिटी फंड क्रिएटेड फॉर द चैरिटी एक्टिविटी, बिल्डिंग फंड फॉर द क्रिएशन फॉर द क्रिएटेड फॉर द कंस्ट्रक्शन ऑफ द बिल्डिंग, एंड प्राइज फंड फॉर क्रिएटेड फॉर द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द प्राइज. ओके, सो फर्स्ट वन इज peculiarities of fund-based accounting. The finance of non-profit organization include grants and contributor with certain restriction, and the organization is not free to use the fund according to her discretion. ये पहली चीज़ है कि fund-based accounting में जो भी आपके पास जो भी specific funds हैं उसका restriction होता है. आप उस पैसे का use किसी specific purpose के लिए ही कर सकते हैं, आप free नहीं हैं कि उस पैसे को कहीं भी use कर सकते हैं. दूसरा, इन केस ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन रिसीव अ लीगली रिस्ट्रिक्टेड फंड, इट हैज़ टू बी सेट अ रिस्ट्रिक्टेड फंड फॉर द पर्पस. एनपीओज में ये भी इंपॉर्टेंट बात है कि अगर और एनपीओज अगर कोई रिस्ट्रिक्टेड फंड पाता है, रिसीव करता है लीगली, तो उसे उसी पर्पस के लिए यूज़ करना है. जैसे सपोज उसे किसी बड़े लोगों ने बिल्डिंग फंड दे दिया, तो बिल्डिंग फंड का यूज़ बिल्डिंग के कंस्ट्रक्शन के लिए ही यूज़ होगा और किसी पर्पस के लिए उस पैसे का यूज़ नहीं होगा. The third one is it is advisable to set up a separate set of book for each and every fund. It is very important line.
कि आप फंड बेस्ड अकाउंटिंग में आपको ये ध्यान रखना है कि एवरी एनपीओ प्रिपेयर अ सेपरेट सेट ऑफ बुक, यानी अलग अलग फंड के लिए अलग अलग अकाउंट बनेगा। लाइक स्पोर्ट्स फंड अकाउंट है तो स्पोर्ट्स फंड के लिए एक अलग से बुक बनेगी, यानी एक अलग से अकाउंट बनेगा। चैरिटी फंड है उसके लिए अलग से अकाउंट बनेगा, बिल्डिंग फंड है उसके लिए अलग से बनेगा, प्राइस फंड है अलग, यानी उसके बारे में अलग अलग इन्फॉर्मेशन होगी। रही बात नॉन फंड बेस्ड अकाउंटिंग की, तो इन नॉन फंड बेस्ड अकाउंटिंग नो सेपरेट सेट बाई बुक्स आर मेंटेन फॉर ईच फंड एंड ऑल आइटम्स ऑफ एक्सपेंसेस एंड इनकम आर ट्रांसफर्ड टू द इनकम एंड एक्सपेंचर अकाउंट। हाउ एवर देर इज एग्जेम्पशन ऑफ दिस रूल इन सर्टेन सर्टेन केसेस एक्सपेंसेस एंड इनकम फॉर विच देर इज अ स्पेसिफिक फंड इन इन द ऑल सच केसेज द इनकम एंड एक्सपेंसिस रिलेटिंग टू सच फंड आर नॉट टेकन टू द इनकम एंड एक्सपेंचर अकाउंट। इनकम रिलेटिंग टू सच स्पेसिफिक फंड इज एडेड टू द डायरेक्ट फंड डायरेक्टली इन द बैलेंस शीट एंड द एक्सपेंसिस रिलेटेड टू द फंड डिडक्टेड फ्रॉम द सच फंड। ये बात ध्यान रखना है, अगर कोई भी हम स्पेसिफिक फंड क्रिएट करते हैं तो स्पेसिफिक फंड से रिलेटेड जो भी इनकम्स हैं और एक्सपेंसेस हैं वो उसी फंड के साथ ऐड और लेस होंगी। तो पहले तो ये क्लियर कर लीजिए कि जो स्पोर्ट्स कोई भी फंड हो, स्पोर्ट्स फंड हो, चैरिटी फंड हो, बिल्डिंग फंड हो, ये सारे फंड्स जो हैं ये स्पेसिफिक फंड है एंड इट इज़ अ लाइबिलिटी फॉर द एनपीओ। पहले तो ये लाइबिलिटी है। अब इस फंड से रिलेटेड अगर आप कोई भी एक्टिविटी करते हैं, लाइक आपने स्पोर्ट्स फंड क्रिएट किया, इस स्पोर्ट्स फंड में आपने स्पोर्ट्स ऑर्गेनाइज कराया उसका कुछ खर्चा है, स्पोर्ट्स के थ्रू लोगों को प्राइज डिस्ट्रीब्यूट किया उसका खर्चा है, तो सच काइंड ऑफ एक्सपेंसेस डिडक्टेड फ्रॉम द स्पोर्ट्स फंड। वेयर एज अगर आपको स्पोर्ट्स फंड के थ्रू कोई डोनेशन मिलता है, कोई इनकम होती है, तो उसे हम लोग स्पोर्ट्स फंड में ऐड करते हैं। सो दिस कॉन्सेप्ट को और अच्छे समझने के लिए लेट्स वी मूव टू द नेक्स्ट इलस्ट्रेशन, इलस्ट्रेशन नंबर 5th, यू कैन सी इन योर मोबाइल स्क्रीन एंड डेस्कटॉप स्क्रीन। सो हाउ विल यू डील विद द फॉलोइंग आइटम इन द फाइनल अकाउंट्स ऑफ अ क्लब। द फर्स्ट वन इज अ स्पोर्ट्स फंड ₹20,000, स्पोर्ट्स फंड इन्वेस्टमेंट ₹20,000, इनकम फ्रॉम स्पोर्ट्स फंड इन्वेस्टमेंट ₹2,000, डोनेशन फॉर स्पोर्ट्स फंड ₹10,000, स्पोर्ट्स प्राइजेज अवॉर्डेड ₹8,000 एंड एक्सपेंस ऑन स्पोर्ट्स इवेंट्स दैट इज ₹2,500। सो ये सारी इन्फॉर्मेशन है एंड विद द हेल्प ऑफ दीज इन्फॉर्मेशन नाउ वी विल प्रिपेयर द बैलेंस शीट। सो यू नो वेरी वेल स्पोर्ट्स फंड इज अ लाइबिलिटी, सो इट विल बी शोन इन द लाइबिलिटी साइड ऑफ द बैलेंस शीट दैट इज ₹20,000, यू कैन सी इट। एंड स्पोर्ट्स फंड इन्वेस्टमेंट, आपने स्पोर्ट फंड को कहीं इन्वेस्ट भी कर दिया तो स्पोर्ट फंड इज अ लाइबिलिटीज एज वेल एज जब उस पैसे को आपने इन्वेस्ट कर दिया सो इट विल बी क्रिएटेड एज एसेट्स, सो स्पोर्ट्स फंड इन्वेस्टमेंट शोन इन द एसेट साइड ऑफ द बैलेंस शीट। द थर्ड वन इज द इनकम फ्रॉम इन स्पोर्ट्स फंड इन्वेस्टमेंट। अब आपको स्पोर्ट्स फंड इन्वेस्टमेंट पर इनकम हुई है तो बेसिकली ये इनकम हुई है आपको स्पोर्ट्स फंड पर, क्योंकि स्पोर्ट्स फंड नहीं होता तो आपको आप इन्वेस्ट नहीं कर पाते, इन्वेस्ट नहीं कर पाते तो आपको इनकम नहीं होती। तो एनी इनकम arises on the sports fund it will be added to the sports fund, so you can see that in your screen ki sports fund income will be added to the income from sports fund investment will be added to the sports fund that is 2000 and donation for sports fund, so you know very well aapko sports fund ke liye donation mila hai so it's also included in the sports fund 10000। सो नाउ 20,000 स्पोर्ट्स फंड, 2,000 फ्रॉम द इनकम फ्रॉम द स्पोर्ट्स फंड इन्वेस्टमेंट एंड 10,000 फ्रॉम द डोनेशन फॉर द स्पोर्ट्स फंड। नाउ द स्पोर्ट्स फंड विल बी 32,000। नाउ लेस स्पोर्ट्स प्राइजेज अवॉर्डेड, यू नो अगर आप स्पोर्ट्स ऑर्गेनाइज करते हो तो आप लोगों को प्राइज डिस्ट्रीब्यूट करते हो, प्राइज डिस्ट्रीब्यूट का खर्चा आया 8,000, सो इट विल बी डिडक्टेड फ्रॉम द स्पोर्ट्स फंड। एज वेल एज एक्सपेंसिज ऑन स्पोर्ट्स इवेंट्स, अगर आपने स्पोर्ट्स इवेंट्स कराए उस पर भी खर्च हुए ₹2,500 वो डिडक्टेड। सो बेसिकली यू कैन सी दैट कि स्पोर्ट्स फंड इज अ लाइबिलिटी सो इट विल बी शोन इन द लाइबिलिटी साइड, स्पोर्ट्स एंड इन्वेस्टमेंट इज अ एसेट सो इट विल बी शोन इन द एसेट साइड ऑफ द बैलेंस शीट। देयर आफ्टर इनकम फ्रॉम स्पोर्ट्स एंड इन्वेस्टमेंट इट विल बी एडेड टू द स्पोर्ट्स फंड, डोनेशन फॉर स्पोर्ट्स फंड इज ऑल्सो इनकम फ्रॉम द इट ऑल्सो द एडिशनल अमाउंट रिसीव फ्रॉम एनी वन सो इट विल बी एडेड टू द स्पोर्ट्स फंड एंड एनी प्राइजेज अवॉर्डेड फॉर द स्पोर्ट्स पर्पज दैट इज डिडक्टेड फ्रॉम द स्पोर्ट्स फंड एज वेल एज एक्सपेंस ऑन स्पोर्ट्स इवेंट, इफ यू ऑर्गेनाइज द स्पोर्ट्स इवेंट्स एंड इनकर्ड एनी एक्सपेंडिचर सो इट विल बी डिडक्टेड फ्रॉम द स्पोर्ट्स फंड। सो नाउ 20,000 प्लस 2,000 प्लस 10,000 टोटल 32,000 लेस 8,000 लेस 2,500 नाउ जो योर स्पोर्ट्स फंड विल बी 21,500 एज वेल एज द स्पोर्ट्स फंड इन्वेस्टमेंट ₹20,000। सो आई होप यू कैन ईजली अंडरस्टैंड
कि जब भी हम कोई स्पेसिफिक फंड क्रिएट करते हैं तो स्पेसिफिक फंड से रिलेटेड कोई भी इनकम होती है या कोई भी एक्सपेंसेस होता है, इट विल बी एडेड एंड डिडक्टेड रिस्पेक्टिवली फ्रॉम द स्पेसिफिक फंड. सो नाउ वी विल मूव टू द नेक्स्ट टॉपिक ऑफ दिस चैप्टर. द नेक्स्ट टॉपिक ऑफ दिस चैप्टर दिस इज अ मिसलेनियस एक्सपेंडिचर. मिसलेनियस मीन्स एक्सपेंडिचर लाइक एनी एक्सपेंसेस आर पेड इन एडवांस और पेड इन एडवांस और एज वेल एज डज नॉट पेड विद इन अ वन ईयर. सो सच काइंड ऑफ थिंग्स विल बी नोन एज अ आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस और प्रीपेड एक्सपेंस. तो हाउ वी विल डील विद सच काइंड ऑफ एक्सपेंडिचर इन आवर बुक्स ऑफ अकाउंट, नाउ वी विल डिस्कस इट. सो मिसलेनियस एक्सपेंडिचर, नाउ करंट ईयर एक्सपेंडिचर शुड बी शोन ऑन द डेबिट ऑफ इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट इन रिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट वेदर दे आर पेड और नॉट. ये यू नो वेरी वेल कि हम करंट ईयर का जितना भी एक्सपेंडिचर होता है उसे हम इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट के डेबिट साइड में रिकॉर्ड करते हैं. इस चीज़ों को मेंशन नहीं करते हैं कि वो पैसा हमने पे किया है कि नहीं किया. सो ऑल दीज एक्सपेंसेस आर टेकन फ्रॉम रिसीव्स एंड पेमेंट अकाउंट टू इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट इन द फॉलोइंग वे. सो सिचुएशन में हम लोग आउटस्टैंडिंग एंड प्रीपेड, आउटस्टैंडिंग मतलब एनी एक्सपेंसेस विच आर पेड बट विच आर ड्यू बट नॉट पेड, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस एंड प्रीपेड एक्सपेंस एनी एक्सपेंस विच आर पेड इन एडवांस. सो कोई भी एक्सपेंस है जो ऑलरेडी प्रीपेड एंड एडवांस का उसमें क्राइटेरिया चल रहा है तो उसको हम कैसे एडजस्ट करेंगे. हाउ वी विल रिकॉर्ड दी एनी एक्सपेंसेस फ्रॉम द रिसीप्स एंड पेमेंट अकाउंट टू द इनकम एंड एक्सपेंस अकाउंट, नाउ वी विल डिस्कस इट. सो फर्स्ट वन इज एक्सपेंस पेड ड्यूरिंग द ईयर. इफ यू पेड द एक्सपेंस ड्यूरिंग द ईयर, सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी टेक द अमाउंट कि कितना हमने पे किया फॉर द ड्यूरिंग द ईयर. देयर आफ्टर वी एड आउटस्टैंडिंग एट द एंड ऑफ द ईयर एंड डिडक्ट आउटस्टैंडिंग एट द बिगनिंग ऑफ द ईयर. ये आपको थोड़ा समझना है, आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा. सो यू कैन ईजिली अंडरस्टैंड दिस कॉन्सेप्ट कि सपोज आपने जितना पैसा एक्सपेंस के फॉर्म में पे किया उसको आपने लिख दिया ड्यूरिंग द ईयर. उसमें से कुछ पैसा हो सकता है प्रीवियस ईयर का पे किया हो, कुछ पैसा आप करेंट ईयर का पे किया हो, कुछ पैसा आपने एडवांस में दे दिया हो, ऐसा भी हो सकता है. सो एक्सपेंस पे किया तो अगर करेंट ईयर का कोई आउटस्टैंडिंग है तो उसे ऐड करते हैं. प्रीवियस ईयर का कोई आउटस्टैंडिंग है या प्रीवियस ईयर का कोई आउटस्टैंडिंग है उसे हम लोग लेस करते हैं. ऐसे ही प्रीपेड है अगर बिगनिंग का तो उसे ऐड करते हैं और प्रीपेड है अगर एंड का तो उसे लेस करते हैं. सो वेरी बेसिक एंड कॉमन फैक्टर जस्ट लाइक अ सब्सक्रिप्शन. सो वंस अगेन एक्सपेंस पेड ड्यूरिंग द ईयर, देयर आफ्टर वी ऐड द आउटस्टैंडिंग एट द एंड ऑफ द ईयर एंड प्रीपेड एट द बिगनिंग ऑफ द ईयर इट विल बी एडेड एंड एनी एक्सपेंसेस आउटस्टैंडिंग एट द बिगनिंग ऑफ द ईयर एंड एनी एक्सपेंसेस प्रीपेड एट द एंड ऑफ द ईयर इट विल बी डिडक्टेड फ्रॉम द एक्सपेंस. एंड जो भी पैसा आता है उसे हम लोग इनकम एक्सपेंस अकाउंट के डेबिट साइड में शो करते हैं. सो नाउ वी विल अंडरस्टैंड दिस कॉन्सेप्ट फ्रॉम द फॉलोइंग एग्जाम्पल. सो एग्जाम्पल इज फ्रॉम द फॉलोइंग इन्फॉर्मेशन फाइंड आउट द एक्चुअल अमाउंट ऑफ एक्सपेंडिचर टू बी शोन इन द इनकम एक्सपेंस अकाउंट. सो इनकम एक्सपेंस अकाउंट में कितना पैसा आप राइट डाउन करोगे तो इन्फॉर्मेशन इज एक्सपेंस पेड ड्यूरिंग द ईयर 50,000, एक्सपेंस आउटस्टैंडिंग एट द एंड ऑफ द ईयर, सो इस साल का आउटस्टैंडिंग है तो ऐड होगा. एक्सपेंस प्रीपेड एट द बिगनिंग ऑफ द ईयर, बिगनिंग ईयर का प्रीपेड है 8,000, बिगनिंग ईयर का प्रीपेड होता है तो हम लोग क्या करते हैं ऐड करते हैं सर, क्योंकि प्रीवियस ईयर का प्रीपेड है तो वो इस साल की इनकम होगी सो ऐड करेंगे. एक्सपेंस प्रीपेड एट द एंड ऑफ द ईयर, अगर इस साल आपने कोई प्रीपेड किया तो ये नेक्स्ट ईयर की इनकम है, नेक्स्ट ईयर का एक्सपेंस है सॉरी, सो इट विल बी डिडक्टेड. एंड एक्सपेंस आउटस्टैंडिंग एट द बिगनिंग ऑफ द ईयर, सो इट विल बी रिलेटेड टू द पास्ट ईयर, सो इट विल बी डिडक्टेड. सो नाउ वी विल मूव टू द सॉल्यूशन. यू कैन ईजिली सी ऑन योर स्क्रीन the solution of this question. So first of all we write down the amount, the total amount paid 50,000, expense outstanding at the end of the year it will be added, expenses prepaid at the beginning of the year it also added, yani pichle saal ka prepaid to is saal ki income hogi so usko hum add karenge. Is saal koi bhi outstanding paisa hai to 10,000, the total amount is 68,000. expense prepaid at the end of the year, is saal ka koi prepaid hai आपने नेक्स्ट ईयर की इनकम है वो नेक्स्ट ईयर का एक्सपेंस है तो उसे हम लेस करेंगे, एज वेल एज एक्सपेंस आउटस्टैंडिंग एट द बिगनिंग ऑफ द ईयर, प्रीवियस ईयर का कोई आउटस्टैंडिंग है तो उसे हम लोग क्या करेंगे लेस करेंगे. सो द नेट अमाउंट ऑफ एक्सपेंडिचर 57,000. सो वेरी ईजी कॉन्सेप्ट, ये कॉन्सेप्ट बहुत ही आसान है. वंस अगेन वी आर रिपीटेड अबाउट इट, जितना पैसा आपने पे किया विच इज़ नोन एज एक्सपेंस पेड ड्यूरिंग द ईयर, देयर आफ्टर यू एड टू थिंग्स आउटस्टैंडिंग एट एंड प्रीपेड एट द बिगनिंग, ओके, एंड देयर आफ्टर यू डिडक्ट द प्रीपेड एट द एंड जिसे हम लोग बोलते हैं एडवांस एट द एंड एज वेल एज आउटस्टैंडिंग एट द बिगनिंग. सो
सो जो ऐड और लेस करने के बाद जो वैल्यू होती है, दिस अमाउंट विल बी नोन एज द अमाउंट ट्रांसफर टू द डेबिट साइड ऑफ द इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट. क्योंकि यू नो वेरी वेल कि कोई भी एक्सपेंस होता है उसे हम लोग इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट के डेबिट साइड में रिकॉर्ड करते हैं. सो टुडे वी क्लियर्ड टू इम्पॉर्टेंट इंफॉर्मेशन रिलेटेड टू द फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऑफ नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन. द फर्स्ट वन इज़ अ सब्सक्रिप्शन, हाउ वी विल डील विद द सब्सक्रिप्शन, एंड सेकेंड वन इज़ अ हाउ वी विल डील विद द स्पेसिफिक फंड्स and any other items related to the specific fund, like the expense and income related to the specific fund, as well as we are also discuss about the miscellaneous expenditure, any outstanding and prepaid amount related to the expenditure. So how we will record such kind of expenditure from the receipts and payment account to the income and expenditure account. So I hope today we cleared all the topics very easily. Aaj ke liye itna hi. Thank you. Thanks a lot.